gonna do when you move? Don't you know I'm never gonna lose? You just gotta keep up with the crew. Two-step, kick it with the groove. I just wanna be the type of dude. Welcome back to channel another video. Harsh here. Hope you are doing absolutely fine. And this is, I believe, the video after 2 months. मैंने सोचा था कि शॉर्ट सा ब्रेक लूँ, बट शॉर्ट ब्रेक बहुत लंबा चला गया. 2 महीने हो गए हैं. मैं एक्चुअली बीच में बाहर भी गया था, तो उस वजह से मैं बना नहीं पाया व्लॉग्स, है ना. तो आज मैं बात करूँगा ये जो मेरे पीछे रखा है और कुछ और चीज़ों के बारे में जो यहाँ पे मूवी हैं. और सबसे पहले ये जो सेटअप है, दिस इज़ नॉट माई पर्सनल सेटअप, बट मैंने एक तरह से मेरा यूज़ होता रहता है यहाँ पर, है ना. तो बहुत मज़ा आने वाली और वीडियोज़ अब आएंगी, क्योंकि अब थोड़ा सा मैं सोच रहा हूँ कि अब वापस बाहर निकला जाए, थोड़े बहुत ब्लॉग्स बनाए जाए आप लोगों के लिए, थोड़ा सा आप लोगों को एंजॉयमेंट होना चाहिए. हाँ, दाढ़ी वाड़ी बालों से ट्रिम कर रखे हैं, सेट हो रखा है ना. तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को और बहुत मज़ा आने वाली है आप लोगों को. आई एम डैम श्योर फॉर दैट, है ना. तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को. सारी चीज़ दिखाई जाए अपने करंट सेटअप के बारे में. अल्टीमेट गेमिंग चेयर, द ग्रीन सोल मॉन्स्टर गेमिंग अल्टीमेट टी एडिशन. 2 ऑप्शन आते हैं, एक ऐसा आता है, एक टी आता है. वी ऑप्टेड फॉर टी बिकॉज ऑफ इट्स हाइट. ये जो हाइट है सपोर्टेड है 6 फीट 2 इंचेस तक, एंड आई एम ऑब्वियसली 6 फीट. जो एस एडिशन है वो 5'8" तक है, तो अगर आप 5'8" या उससे नीचे तो आप एस ले सकते हो अंतर नहीं प्राइस में. पीछे स्पीकर रखा है, उसका भी रिव्यू बहुत जल्द आएगा. लोअर ठंडियाँ चलनी है इसलिए. और सबसे पहले हम बात करते हैं इनके आर्मरेस्ट के बारे में, बिकॉज ये बहुत ज़्यादा स्पेशल चीज़ है. ये 3 वे एडजस्टेबल है, आपके यहाँ ऐसे भी हो जाते हैं स्ट्रेट और आपके घर से बाहर की तरफ. उसके बाद ये आपके आगे पीछे तक, हम ये बटन दबाकर पीछे करना चाहें तो ये पीछे भी हो जाते हैं, आगे भी हो जाते हैं. उसके बाद एक स्विच ये है, अगर हम इसको दबाए रखें तो ये नीचे भी हो जाएंगे और ये आपके वापस ऊपर भी आ जाएंगे. ये दोनों तरफ है. आपके रेक्लाइन एंगल्स बहुत अच्छे हैं. अगर मैं आपको दिखाऊं इसमें, उसके लिए मुझे थोड़ा सा पॉज करना पड़ जाएगा, बिकॉज एक हाथ से होगा नहीं, बट मैं वो दिखा दूंगा इसका रेक्लाइन एंगल्स क्या क्या हैं. ओवरऑल अच्छी चेयर है. आपका नेक सपोर्ट मिलता है आपको यहाँ पर, बैक सपोर्ट भी मिलता है, एंड लॉन्ग टर्म में बैठने के लिए बहुत अच्छी है. रेक्लाइन बहुत अच्छा 180 तक जाता है रेक्लाइन. मैं आपको दिखाऊंगा. उसके हम इस तरफ आते हैं तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा झमेला हो रखा है ना. यहाँ पे एक चीज़ और है, इसका भी रिव्यू बहुत जल्द आने वाला था. मैकबुक प्रो 16 इंच कोर i7 16 GB रैम के साथ. फिलहाल हम आते हैं इस चीज़ पे वापस. तो यहाँ पे हमारे पास मल्टीपल चीज़ें हैं. चलो साइड कर लूँ. सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी. यह है कॉस्मिक बाइट का गेमिंग माउस पैड विथ RGBs. तो आप देख सकते हो RGBs है आपकी. 7 डिफरेंट कलर्स ऑफ RGB हैं, है ना. और ये स्पीकर, ये हेडफोन्स हैं, सॉरी जैबरा के, है ना. तो 7 अलग अलग मोड्स में आपको मिलता है. आप देख सकते हो इवन डुअल भी हैं. अगर आप चाहो हल्का सा लाइट डार्क कलर, जैसे देख सकते हो यहाँ पे ग्रीनिश हो जाता है, फिर धीरे धीरे आपका ब्लूइश उसमें आएगा. उसके बाद इस चीज़ से बात करते हैं. दिस इज द BenQ 27 इंच मॉनिटर. दिस इज अ फुल HD मॉनिटर, फ्लिकर फ्री. बहुत सारी डिटेल्स मैं आपको इसका लिंक दे दूंगा अमेजोन का, आप जाके पढ़ सकते हो. उसके बाद मैं डिटेल में बताऊंगा नहीं, बहुत लंबा हो जाएगी वो चीज़, है ना. ओवरऑल जैसे गुड मॉनिटर. अगर मैं आपको क्रोम खोल के दिखाऊँ, क्रोम अगर मैं इस टैब में लेके आऊँ तो 27 इंच के हिसाब से आई बिलीव दैट्स अ गुड मॉनिटर. आपको आंखों में स्ट्रेन भी नहीं पड़ता अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इसको यूज़ भी कर रहे हो तो, है ना. और मुझे अच्छा लैपटॉप लगा. ये मेरा Asus का लैपटॉप है ना. उसके बाद इस चीज़ पे आते हैं, विच इज़ द AMKit EvoFox Katana मैकेनिकल कीबोर्ड. देख सकते हैं आप. और मुझे इसकी कुछ चीज़ें अच्छी लगती हैं, जैसे कि आप लाइट को वो कर सकते हो, मोड्स कर सकते हो. ऐसे आएगी आपकी ऐसे लाइन्स में आएंगी, है ना. आई प्रेफर इट लाइक द डिफ़ॉल्ट वे. आपके फंक्शन कीज़ भी मिलती हैं आपको. फंक्शन के साथ आप यहाँ पे सारी वो निकाल जो लैपटॉप्स में आती हैं, है ना. और बच्चे आपको यहाँ पे साइड में हैंड रेस्ट करने के लिए भी मिल जाता है. उसके बाद जो मुझे एक चीज़ और अच्छी लगती है वो है इसका रियलिटी का. जैसे मेरा स्पेस बार दबाता हूँ तो इससे धीरे धीरे लाइट वापस बाहर आती है. जैसे अगर मैं B पे दबाऊँ तो इस तरह B बिल्कुल डल हो गया, अभी धीरे धीरे लाइट आएगी वापस, है ना. अगर मैं जूम इन करूँ, एंड या द टैक्टाइल कीज़ आप देख सकते हैं. आवाज़ को बहुत बढ़िया आवाज़ है. ये होती है स्पेस बार की आवाज़. एंटर की भी सुना दें, एंटर की ऑलमोस्ट सेम है ना. तो ओवरऑल मुझे बड़ी अच्छी लगी है ना. और यही था यार करंट सेटअप के बारे में. ये तो लैपटॉप देख ही चुके, Asus का लैपटॉप है. मॉनिटर बहुत अच्छा है, ये बहुत अच्छा है. और मुझे ओवरऑल अगर मैं मानूँ तो एक बहुत कंफर्टेबल सेटअप है. आप लॉन्ग टर्म में भी यूज़ कर सकते हो. स्पीकर का रिव्यू आएगा. स्पीकर मैं
थोड़ा सा कभी दिन में टाइम मिलेगा तब बनाऊंगा, है ना। और अब करते हैं इसके बारे में, ये जो आप गेमिंग चेयर देख रहे हो, तो अभी मैं इसको सबसे पहले 90 पे सेट करता हूँ। आप देख सकते हो ये मेरे 90 पे सेट है चेयर, है ना, आप देख सकते हो इसे। अब अगर मैं इसे रिक्लाइन करने जाऊँगा तो आपका पहला से सेटिंग तो ये आएगी, तो दूसरी सेटिंग ये आएगी, तीसरी है इवन इट कैन गो स्ट्रेट अप टू 180 डिग्रीज। आप देख सकते हैं, मैं उठ के दिखाऊं, सो एज यू कैन सी दिस इज द चेयर, दिस इज कम्प्लीटली फ्लैट 180 डिग्रीज, है ना। इसके बाद अगर मैं इसको हल्का सा ऊपर करूं तो ये आपका 150 आपका हल्का सा गेमिंग मोड टाइप हो जाता है अगर आप मोबाइल गेमिंग कर रहे हो तो। उसके बाद अगर मैं नेक्स्ट स्टेप पे से रोकूं तो ये आपका 120 विच इज़ माई स्वीट स्पॉट। अपना आराम से हल्का सा ऐसे झुक कर आप ऐसे कर सकते हो, है ना। उसके बाद अगर मानो तो आपका आता है स्ट्रेट 90 डिग्री विच इज़ यूजफुल फॉर लॉन्ग टर्म्स ऑफ ऑफिस। तो यही था यार मेरे सेटअप का। आई होप आपको अच्छा लगा था। मेरा सेटअप नहीं एक्चुअली, मेरे भाई का सेटअप है, तो तरह थोड़ा सा वीडियोस मैं ही बना दूँ, मौका मिला है तो, है ना। अब कोशिश करूंगा रेगुलर वीडियोस आती ना है ना। बीच में थोड़ा सा फ्लो टूट जाता है, फिर मन भी नहीं करता। मैं सोचा आज खाली बैठा ही था रात में, मैंने चलो बना ही दें, आज अपलोड कर दे कल ये वीडियो। तो और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब करो चैनल को, कमेंट करो क्या थॉट्स हैं आपके, बेल आइकन भी दबा देना यार जरूरी, थोड़ा बढ़ा दो सब्सक्राइबर्स यार, कब से 30s पे फंसा हुआ हूँ यार, थोड़ा सा 100s में लाओ प्लीज़, रिक्वेस्ट है ना। और व्लॉग्स, मोटो व्लॉग्स बहुत जल्द आएंगे। मैं कुछ प्लान तो कर रहा हूँ बट वो प्लान देखते हैं। मैंने पहले भी प्लान किया था बट वो प्लान सक्सेसफुल हो नहीं पाया था बिकॉज मैं थोड़ा सा फंस गया था काम में। कोशिश करूंगा मैं जो ये प्लान कर रहा हूँ ये सक्सेसफुल हो और मोटो व्लॉग्स आए बहुत जल्द, एंड इट्स गोना बी अ फन फॉर यू गाइज टू वॉच देम, क्योंकि मैं कुछ अलग ट्राई करने वाला हूँ इस बार। तो लेट्स होप फॉर द बेस्ट। और 2 वीडियोज आएंगे अभी, एक मैकबुक की आएगी और आपके स्पीकर की आएगी फॉर श्योर इन द नेक्स्ट वीक। मैं कोशिश करूंगा निकालने की। तो यही था इस वीडियो के लिए। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दो, शेयर कर दो और फैला दो चैनल थोड़ा यार। मिलता है अगली वीडियो, बाय बाय, टेक केयर, राइट, अपना ख्याल रखें, हेलमेट पहने, मास्क पहने, ओमिक्रॉन वापस आ रहा है यार, कुछ नहीं कर सकते। अब मिलते हैं अगली वीडियो, बाय बाय, टेक केयर, बाय बाय।